पूरा दिन कंफ्यूजन चल रहा था, पर जैसे ही धूप खिली सब बदल गया। हमने बिना लेट किए इस अमेजिंग होमस्टे को फिल्म कर लिया। सच में इस जगह को कैप्चर करना जरूरी था, ताकि ये एक्सपीरियंस हमारी मेमोरीज में हमेशा के लिए सेव हो जाए। बाहर निकले ही थे कि हमारे स्कूटर ने जवाब दे दिया। हमारे एक्टिवा का एक्सीलरेटर जाम हो गया, इसको धूप में रखना है। ये चल ही नहीं रहा है, इससे आगे चल ही नहीं रहा। अब इसको धूप में रखेंगे फिर चलेगा। At least we have good company. टाइम लगा, पर फाइनली हम इंडिया के हाईएस्ट फुटबॉल स्टेडियम स्पितुक पहुंच ही गए। आपने कभी इतनी ऊंचाई पर फुटबॉल देखा है? हम पहुंच गए हैं लगभग 11,000 फीट ऊपर, जो इंडिया का हाईएस्ट और दुनिया के टॉप 10 स्पोर्ट्स वेन्यू में से एक है। यहाँ से व्यू देखिए, एक तरफ हिस्टोरिक स्पितुक मॉनेस्ट्री है और चारों तरफ हिमालयन रेंज। क्या आपने कभी ऐसा फुटबॉल टूर्नामेंट देखा है जो खेल के साथ धरती को भी बचाए? ये स्टेडियम क्लाइमेट कप का घर है, जहां एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना ही असली गोल है। यहाँ खेलना कोई मजाक नहीं। पारा -29 डिग्री सेल्सियस तक गिरता है। ऊपर से ऑक्सीजन की कमी और इंटेंस यूवी रेडिएशंस में एथलीट compete करते हैं। लद्दाख में हमारे आखिरी दिन किस्मत ने हमें ये बर्फ की सौगात दे दी। इससे बेहतर गुड बाय नहीं हो सकता था। एंड ऑनेस्टली वी couldn't be happier. बर्फ पड़ते ही हमारे चेहरे पे एक परमानेंट स्माइल आ गई। बिल्कुल एक नया जोश और एक न्यू फाउंड एनर्जी फील हो रही थी। बर्फ गिर रही है दोस्त, ओए जल्दी कर, शूट रैप अप। बर्फ गिर जाएगी, घर कैसे जाएंगे? लद्दाख में हार्श ठंड और कम मॉइस्चर होने की वजह से नेचुरल ग्रास नहीं टिकती। इसीलिए यहाँ रेडिएशन और एक्सट्रीम टेम्परेचर्स झेलने वाली स्पेशल एस्ट्रोटर्फ लगाई जाती है। अलविदा कहना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन लग रहा था, पर स्नोफॉल में ड्राइव करना रिस्की होने की वजह से हम वहां से निकल ही पड़े। जनवरी में हमने जितने भी दिन गुजारे, आज सबसे ज्यादा लोग नजर आए। आमतौर पर सड़कों पर कोई नहीं होता, पर मौसम की पहली बर्फबारी की वजह से सब बाहर निकल आए, और आए भी क्यों ना। कभी कभी सोचती हूँ हम इंसान कितने सिंपल होते हैं। हम लेह मार्केट पहुंच गए, जिसे सब मेन बाजार भी कहते हैं।
ये शहर का वो सामाजिक और कारोबारिक केंद्र है जहाँ सदियों पुरानी परंपरा और आज की नई एनर्जी एक साथ मिलते हैं। ये बाजार कभी ऐतिहासिक सिल्क रूट का एक बड़ा पड़ाव था। सदियों तक तिब्बत, सेंट्रल एशिया और कश्मीर के व्यापारी यहाँ नमक, चाय, ऊन और कीमती पत्थरों का व्यापार करने के लिए मिलते थे। लेह का मेन बाजार हिमालय का पहला ऐसा बड़ा बाजार है जिसे पूरी तरह से पेडेस्ट्रियन ओनली जोन बनाया गया है। इसी वजह से भीड़ होने के बावजूद भी यहाँ घूमना काफी आसान है। बहुत सी जगह पश्मीना बेचने का दावा करती है, पर लद्दाख उन कुछ जगहों में से है जहां अभी भी असली लद्दाखी पश्म मिलता है। इसके अलावा यहाँ खुमानी, लोकल हैंडीक्राफ्ट्स और तिब्बतन रेफ्यूजी मार्केट भी है, पर अफसोस कि साल के इस वक्त ये ज़्यादातर बाजार की तरह बंद ही था। आज हमारी आइटिनरी पर सिर्फ एक ही काम था, अपने आखिरी दिन को ज़्यादा से ज़्यादा एंजॉय करना। यहाँ तक कि बाजार में एक आम वॉक भी सबसे सुकून भरी और ग्रेटिफाइंग रिचुअल लग रहा था। शाम ढल चुकी थी और अब वक्त था वापस अपने होमस्टे जाने का। बर्फ में ढका ये घर और भी ज्यादा खूबसूरत लग रहा था। पिछले 3-4 दिनों में हमने इस जगह को सिर्फ एक होमस्टे कम और अपना घर ज्यादा समझा है। यहाँ की हर एक चीज में अब एक अपनापन सा लगने लगा है। हमारे होस्ट आंगचुक जी ने हमारा ख्याल दिन रात रखा, तो हमने सोचा क्यों ना उनसे कुछ बातचीत की जाए और उनके अनुभवों को थोड़ा और करीब से जाना जाए। आंगचुक जी क्या चाहते हैं कि लोग यहाँ क्या महसूस करें? जैसे कि मैंने गूगल पे नंबर दिया हुआ है सर, तो किसी का भी फ़ोन आया सर तो पैसा के लिए बताते हैं। सबसे पहले मैं तो बोलता हूँ सबसे पहले पैसा वैसा एडवांस के लिए बताते हैं। एडवांस बिल्कुल देना नहीं, अपना घर समझ के आप आइए, वेलकम, तो अपना घर जैसा ही। आर्मी से मिले अनुभवों ने उनकी जिंदगी की बुनियाद कैसे रखी? आर्मी में डिसिप्लिन शुरू से रहना सर। जब स्टार्टिंग में मैं 19 ईयर में आर्मी ज्वाइन किया था, उस टाइम से 18-19 ईयर तक मैं आर्मी में था, तो डिसिप्लिन था। तो टाइम टू पंक्चुअल हर चीज़ करना पड़ता था ना सर। घर में आने के बाद भी सुबह जल्दी उठना और ये खेत का काम करना, किसी से बात करना है तो डिसिप्लिन से। दूसरे को ज़्यादातर हेल्प करता हूँ सर।
क्योंकि हेल्प करेंगे तो थोड़ा सा अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी जैसा आ जाते थे। लद्दाख की मुश्किल ज़िंदगी में वो अपने मेहमानों का सफ़र आसान कैसे बनाते हैं? कोई बीमार होते हैं सर, इधर आने के बाद बीमार होते हैं, हम खुद का गाड़ी में डाल के SNM हॉस्पिटल में ले जाके, टूरिज्म वार्ड है सर, उधर ले जाके मैं खुद बैठता हूँ सर वार्ड के बाहर। जब तक वो ठीक नहीं होगा ऑक्सीजन लगा दिया, फिर ठीक हो गया, फिर वापस डाल के लाता हूँ इधर घर में, तब जाके ना सर मेरा थोड़ा दिल तो शांति जैसा होता है। बेंगलोर से आया था सर, उसका माताजी और पिताजी दोनों गवर्नमेंट पोस्ट पे रिटायर हुआ था सर, तो उनको घुमाने के लिए लाया था। शाम को मैंने बोला आज मन मत जाइए मार्केट में, फिर चला गया, बीमार हो गया सर। जो 10 दिन का प्लान था तो ले में घूमना था। माताजी को रात को बीमार हो गया, गाड़ी में डाल के, पर्सनल गाड़ी में डाल के लेके चला गया सर, बोलता है एडमिट करेगा। माताजी माना नहीं, फिर वो वापस लाया सर, फिर ऑक्सीजन लगा के रखा। दूसरे दिन पिताजी बीमार हो गया सर। ऐसे ऐसे करके ना सर बीमार हुआ, उनका कोई ट्रिप कंप्लीट नहीं हुआ। मैं बहुत दुख हो गया ना सर उनका। फिर उनका मैंने सेवा बहुत किया है, उधर से अभी भी फ़ोन आता है सर। फिर मैंने उनको बोला अभी आना है तो जून जुलाई में आए, वो लोग आया था अप्रैल में सर। हमने पूछा लद्दाख को एक शब्द में क्या कहेंगे, तो नन्हे ताशी ने हंसते हुए और शर्माते हुए जवाब दिया, लायुल का मतलब है ना सर, जैसे कि ऊपर देवी देवता जो बैठते हैं ना सर, आसमान के ऊपर बैठता होगा सर, जैसे कि ऊपर भी कुछ है, बुद्धिस्ट धर्म में होता है, नीचे भी होता है, उधर देवी देवता बैठते हैं, वही जैसा सेम। मैं बुंसो वांगचू, नागपो होम स्टे में आप लोगों का हार्दिक से स्वागत करता हूँ। और मेरा टसी ओचा। लेह की इस ठिठुरती ठंड में हमने सिर्फ बर्फ का सुकून नहीं, बल्कि खुद को थोड़ा और करीब से देखा है। शांति स्तूपा की वो खामोशी हो, या ठिकसे की ऊंचाइयों से दिखता वो नज़ारा, शाक्य मुनि की मूरत का सुकून हो, या लेह पैलेस की पुरानी दीवारें, हर मोड़ पर एक नया एहसास मिला। स्पितुक स्टेडियम की हवाओं से लेकर मॉल रोड की रौनक तक, हमने यहाँ की हर गली और हर रास्ते को जिया है। यहाँ के पहाड़ जितने सख्त हैं, यहाँ के लोग उतने ही नर्म दिल के। उन अनजान रास्तों पर साथ चलते वो बेजुबान दोस्त हमें सिखा गए कि दोस्ती के लिए लफ्ज़ों की ज़रूरत नहीं होती। इस सर्दी ने हमारी सांसों को भले ही ठिठुरा दिया हो, पर यहाँ की यादों ने हमारी रूह को गर्माहट से भर दिया है। अगर आप भी हमारे इस सफ़र का हिस्सा बनना चाहते हैं तो हमें सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि अंत में हम सब मुसाफिर ही तो हैं जो निकल पड़े हैं सत्य की खोज में।